तो आ गया हमारा ये amazon.in से। आप सोच रहे होंगे इसमें क्या है। वैसे तो टाइटल देख के पता ही लग गया होगा कि इसमें क्या है। इसमें है हेलमेट स्टील बर्ड SBA। तो ये हेलमेट मैंने मंगाया है कि एक्शन कैमरा अच्छे से लगा सकूं, बट अभी एक्शन कैमरा लिया नहीं है। पहले से हम खोलते हैं। हाँ हाँ हाँ, एक्शन कैमरा का तो दोस्तों अभी बहुत टाइम है। से और खोलना बाकी है, खुल नहीं रहा है ये हाँ। अरे ये तो खुल नहीं गया। Steelbird Air अच्छे से पैक किया हुआ है। ये देख रहे हैं हवा भरी हुई है इसके अंदर। और ये हमारा फाइनली सारा खुल चुका है और बस ये एक टेप और छुड़ानी है। ये हट गया और अब दोस्तों 3, 2, 1 टन टना आ गया बाहर। ठीक है, तो दोस्तों ये रहा स्टील बर्ड का हेलमेट। काफ़ी अच्छा हार्ड भी है ये हवा के लिए है एयर एंड अंदर काफ़ी अच्छा क्वालिटी है। काफ़ी सेफ लग रहा है। तो सेफ है यार, क्या सेफ है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। स्टील बर्ड बहुत पसंद है, आई लाइक इट। वेलकम टू बैक माई यूट्यूब चैनल गाइज। तो पहले तो मेरे प्यारे साथियों को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। पर लाइट्स देख रहे हैं सब मेरे घर में लगी हुई इस टाइम। मैं स्वीट हूँ, ये मेरा मंदिर की लाइटें हैं। तो गाइज थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड डू सब्सक्राइब एंड हैप्पी स्वीट दिवाली टू ऑल माई फ्रेंड्स। हैव अ फन एंड डू एंजॉय।